وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والهم. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومنوں کی مثال آپس کی محبت میں اور آپس کے رحم میں اور آپس میں شفقت کرنے میں ایسی ہے جیسے کہ ایک جان ایک جسم. اگر ایک جسم کے کسی ایک عضو میں تکلیف ہوتی ہے تو ایک ایک کر کے پورا جسم اس کا اثر محسوس کرتا ہے. رات میں نیند نہیں آتی اور بخار جیسی کیفیت میں مبتلا ہو جاتا ہے پورا جسم. تو بہت ہی شاندار اور بلیغ مثال دے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے آپس کے تعلق کو اجاگر فرمائے. انگلی میں اگر کانٹا چبھے تو پورا جسم تکلیف محسوس کرتا ہے, آنکھوں کی نیند اڑ جاتی ہے, سر میں درد ہو جاتا ہے, بخار آ جاتا ہے, رات میں نیند نہیں آتی تھوڑی سی تکلیف کی وجہ سے. کتنی اچھی مثال دی ہے کہ سارے مومن مل کر ایک جسم کی مانی ایسا ہی تعلق ہونا چاہیے, مومنوں کا آپس میں ایسا ہی تعلق ہونا چاہیے. پھر مومن بھی ایک علاقے کے مومن نہیں ہیں بلکہ پوری دنیا کے مومن کی یہی مثال ہے. یہ نہیں کہ اپنے علاقے کے مومن کی مثال, اگر یہاں کے مومنین ہیں تو آرام سے ہیں اور کوئی بستی ہے وہاں تکلیف میں مبتلا ہے تو ان کی تکلیف کو یہاں بھی محسوس کرنا چاہیے. بلکہ ہم لوگ ہندوستان میں ہیں, اگر ہمارے بھائی کہیں پریشان ہیں, فلسطین میں پریشان ہیں, ہندوستانی کے گوشے میں کہیں کشمیر میں پریشان ہیں اور شیشان میں پریشان ہیں تو ان کی پریشانی کو محسوس کرنا چاہیے. یہی بات اس میں بتائی جا رہی ہے, ایک جسم کی مانی. تعلق بڑا گہرا ہونا چاہیے مومنوں کا آپس میں. یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی اور اس کو کئی جگہ آپ نے بیان فرمایا. المسلم و اخو المسلم, ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. لا یظلمہ ولا یخذلہ ولا یخطئہ, اس پر ظلم نہیں کرتا اور اس کی مدد سے ہاتھ نہیں اٹھاتا بلکہ مدد کرتا ہے, اس کو حقیر نہیں سمجھتا. تقویٰ یہاں ہوتا ہے بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم, مسلمان کو حقیر سمجھنا گناہ کے لیے کافی ہے. ایک آدمی کے گناہ کے لیے یہی کافی ہے کہ کسی مسلمان کو
حقیر سمجھے. دوسری حدیث میں فرمایا لا تحاسدوا, جو اسی حدیث کا ٹکڑا ہے, لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا, کہ تم آپس میں حسد نہ کرو. لا تحاسدوا ولا تباغضوا, آپس میں ایک دوسرے سے نفرت نہ کرو. ولا تدابروا, ایک دوسرے سے پیٹ نہ پھیلو. كونوا عباد الله اخوانا, سب بھائی بھائی. تو یہ جو ایمان نے ہمیں جو رشتہ دیا ہے, یہ مضبوط رشتہ, اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم تمام فرق کو ہم مٹاتے ہوئے اور ان کو بالائے طاق رکھتے ہوئے ایمان کی بنیاد پر مضبوط ہو جائیں, اس کا تقاضا یہ ہے. خاندان کا فرق ہے اور خیالات کا فرق ہے, نسبتوں کا فرق ہے, تو یہ فرق حائل نہیں ہونا چاہیے اسلامی اتحاد کے راستے. یہ تقاضا ہے, کیونکہ فرق تو ہوتے ہیں, الگ الگ خاندان ہوتے ہیں, الگ الگ دیش ہوتے ہیں, الگ الگ گاؤں ہوتے ہیں, الگ الگ محلے ہوتے ہیں, الگ الگ نسبتیں ہوتی ہیں, تو وہ سب اپنی جگہ پر ہے. خیالات بھی الگ الگ ہوتے ہیں, تو ان کی وجہ سے الگ ہونا یعنی منتشر ہونا یہ صحیح نہیں. تو یہ جو ہے طاقت کا بھی سبب بنتا ہے, ایک دوسرے کا تعاون کرنا مومنوں کا آپس میں طاقت کا سبب بنتا ہے, اور ایک دوسرے سے الگ ہونا یہ سبب بنتا ہے, کمزوری کا سبب بنتا ہے. ایک حدیث میں فرمایا ہے کہ المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا, ایک مومن دوسرے مومن کے لیے عمارت کی طرح سے, ایک عمارت کی ایک اینٹ دوسری اینٹ کو سہارا دیتی ہے, ایک حصہ دوسرے حصے کو سہارا دیتا ہے, سب جڑتے ہیں آپس میں ملتے ہیں تو عمارت بنتی. اگر بیچ میں سے کوئی نکل جائے تو دھیرے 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 کمزور ہوتی رہے گی. تو یہ اتحاد کی بات ہے کہ ہمیں متحد ہونا چاہیے, اس وقت تو اور زیادہ متحد ہونے کا وقت ہے کہ دشمن جو باطل پر ہے وہ متحد ہے, ہمارے خلاف متحد ہیں. تو اگر ہم منتشر رہیں گے تو پھر مشکل ہوگا. اس سے اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں ارشاد فرمایا واذکروا نعمت اللہ علیکم یا ایھا الذین واطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم, کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور آپس میں تفرقہ نہ کرو, آپس میں نزا نہ کرو, ورنہ تو کمزور پڑ جاؤ گے. اور تذهب ریحکم, اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی یعنی شوکت اور طاقت ختم ہو جائے گی. واصبروا, اور ثابت قدم رہو, ان اللہ مع الصابرین, اللہ تعالیٰ ثابت قدم رہنے والوں کے ساتھ. اسلام نے بہت پیش بندیاں بھی کی ہیں تاکہ اتحاد باقی رہے, اس کے لیے باقاعدہ بڑے احکامات دیے ہیں. کیا احکامات دیے ہیں؟ کہ حقیر نہ سمجھے, کوئی کسی کو معمولی نہ سمجھے. ہم لوگ یہی ہوتا ہے کہ ہم معمولی سمجھ لیتے ہیں اسی وجہ سے بھی, کہ ہم تو بڑے خاندان کے ہی, اس خاندان کا ہے ہم, اس نسبت کے ہیں, یہ اس نسبت کا ہے, تو حقیر نہ سمجھے. ایسے ہی فرمایا کہ ایاکم والظن, کہ بدگمانی نہ کرو. بدگمانی کرنے سے بھی کیا ہوتا ہے؟ آپس میں اختلاف ہو جاتا ہے. بدگمانی کریں گے ہم کسی کے متعلق تو پھر اس سے دور ہو جائیں گے, بدگمانی کرنے سے, بدگمانی کرنے سے دور ہو جائیں گے. اس لیے فرمایا کہ ایک دوسرے سے بدگمان نہ رہو. ایسے ہی
ये भी फरमाया हदीस में गीबत ना करो, बल्कि ये सब चीज़ें कुरान में भी आ गई। कुरान में सूरह हुजुरात में अल्लाह ताला ने आके एक दूसरे का मजाक ना उड़ाओ, मजाक उड़ा लेते हैं लोग, हंसते हैं दूसरों का तذکرہ करके, हंसते हैं उनको हल्का समझ के हंसते हैं। तो कहा कि हल्का ना समझो किसी को, कोई कौम किसी कौम को, कोई जमात किसी जमात को हल्का ना समझे। हो सकता है वो इनसे बेहतर, और बदगुमानी भी ना करो, ये भी कुरान में आया, गीबत ना करो ये भी कुरान में आया है, और उसको मुर्दा भाई के गोश्त से तशबीह दी है। हम लोग एक दूसरे की गीबत में भी बहुत मुब्तला रहते हैं, तो उन चीज़ों से क्या होता है, उवत का जनाजा निकल जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला अखबिरुकुम बि अफ़ल मिन दरजति सियाम वस्सलाति वस्सदक़ति, قالوا بلى يا رسول الله، قال إصلاح ذات البين وفساد ذات البين هي الحالقة، فرمایا میں نفلی روزہ نماز صدقہ خیرات سے بہتر میں تمہیں ایک بات نہ بتاؤں گا، ضرور بتائیے، آگے آپس کے تعلقات کی اصلاح کرتا، اور تعلقات کا خراب ہونا، آپس میں مومنوں کا آپس میں منتشر ہونا، یہ دین کو موننے والا ہی الحالقہ، जैसे उस तरह बालों को मूंद देता है, साफ कर देता है, ऐसे दीन खत्म हो जाता है। सारी चीज़ें इस्लाम में नमाज है, जमात की नमाज है, अलग अलग नहीं जमात, तो क्यों है, ताकि इत्तेहाद का सबब है। सबों में आप बहुत करीब करीब रहने की तलकीन कर देते हैं, और एक साथ खड़े होने, एक लाइन में आगे पीछे होने से मना करते थे, और फरमाते थे कि अगर ऐसा करोगे तो तुम्हारे अंदर भी इख्तिलाफ पैदा हो जाएगा। तो सफ़ों की दुरुस्तगी से हमारे अंदर दिलों में मोहब्बत पैदा करना मकसूद है, हज के इज्तिमा से आलमी इतिहाद मकसूद है, और रोज़े में एक ही निज़ाम के सब लोग पाबंद होते हैं, इख्तियार नहीं किया इनफरादी तौर पर, बल्कि एक वक्त के एतबार से उसमें भी इतिहाद होता है, महीना भी एक रखा गया है। ये नहीं कहा गया है कि जिसका दिल चाहे एक महीने में कभी भी रख ले, बल्कि सबको एक वक्त में एक महीने में रखने का हुक्म है। ज़कात से तो इत्तेहादी मकसूद है कि गरीबों का दर्द समझकर उनको दें, मालदार गरीबों का दर्द समझे। तो सारे अरकान वो हमें क्या सिखाते हैं, इत्तेहाद और इत्तेफाक सिखाते हैं। इसलिए हमारी कोशिश होना चाहिए कि हम मुत्तहिद रहें, मुत्तहिद रहें, और ख्यालात के अलग होने की वजह से, नज़रियात के अलग होने की वजह से हमें अलग नहीं समझना चाहिए कि हम अलग हैं। सबसे बड़ी यूनिटी है, वहदत है इस्लाम ईमान, कुफ्र और ईमान, ये दो, बस दो यूनिटी होना चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में हिज़्ब शैतान और हिज़्बुल्लाह, शैतान की पार्टी अल्लाह की पार्टी, ये दो जमातें बनाई हैं अल्लाह ताला, तो सारे मोमिन होने चाहिए। इख्तिलाफ़ तो रहता है, सहाबा के दौर में भी इख्तिलाफ था, ख्यालात भी अलग अलग थे सहाबा के भी, और वो गुंजाइश भी है, क्योंकि अल्लाह ताला ने एक जैसी सोच नहीं बनाई, सबकी सोच अलग अलग होती है। एक ही आयत को समझने में भी कभी अलग अलग हो सकते हैं, और एक हदीस को समझने में भी अलग अलग हो सकते हैं, पूरे दीन को समझने में भी अलग अलग हो सकते हैं, समझने समझ का फर्क रहेगा। कुछ बातें तो सब मानेंगे, नमाज के फर्ज होने से कोई इनकार नहीं करेगा, और इस तरह ज़कात के फर्ज होने से कोई इनकार नहीं करेगा, लेकिन कुछ चीज़ों में कोई आदमी एक चीज़ पर फोकस करेगा, कोई दूसरा आदमी दूसरी चीज़ पर फोकस करेगा, तो इसमें कुछ आगे पीछे हो सकता है, तो इसमें कोई बड़ा मसला नहीं है, क्योंकि आप उस अपनी ही फिक्र पर आप सबको मुत्तहिद कर लें, ये ज़रूरी नहीं है कि जो मैं सोच रहा हूँ, जो मेरी सोच है वही सबसे अच्छी सोच है, और सब लोगों को वही सोचना चाहिए, और जो मेरी सोच ना सोचे
वो गलत आदमी है ये जरूरी नहीं है, बल्कि हो सकता है हमारी भी सोच है, इसकी भी एक सोच है। और अगर वो दूसरी सोच सोचता है तो आप उसको दीन से बाहर ही क्यों सोचते हैं कि ये दीन के खिलाफ है इसकी सोच, ऐसा नहीं है। वो आप जो तशरी आप कर रहे हैं उसके रद्द अमल की, उसकी अमल की वो तशरी आपकी, जो तशरी आप करना चाहते हैं कि ये ऐसा करते हैं साहब, तो इसलिए ये गलत है। और वो आपके बारे में जो तशरी करता है कि ये ऐसा करते हैं इसलिए गलत है, वो तशरी आपकी है। और वो जो तशरी करेंगे कि हम ऐसा क्यों करते हैं, वो उनकी तशरी वो अपने दीन के मुताबिक कर लेंगे, दीन के मुताबिक तशरी कर लें। तो इसलिए किसी आदमी पर अपनी फिक्र थोपना सही नहीं है, अपना नज़रिया थोपना सही नहीं है, अपनी सोच थोपना सही नहीं है, अपनी नस्बत थोपना सही नहीं है कि तुम भी इसी नस्बत से जुड़ जाओ। तुम्हारा भी यही यही वो होना चाहिए, यही ताल्लुक होना चाहिए। तो ये ज़रूरी नहीं है, आप माजूर समझिए। तो ये बहुत अच्छा उसूल है कि जो हमारा इत्तेहाद है, जो चीज़ें मसाइल सब मानते हैं, जो मसाइल उसमें सब साथ हैं, जिस चीज़ में आप ये समझते हैं हम ये समझते हैं, तो उसमें एक दूसरे को माजूर समझे कि वो भी एक काम कर रहे हैं, एक रुख है उनका, हमारा भी एक रुख है, सबका एक रुख है, सब मिल करके फिर इस्लाम की ताकत का सबब बने। तो इस तरीके से करना चाहिए, क्योंकि इस दौर में इंतशार बहुत है, इंतशार बहुत है नज़रियात का, ख्यालात का। तो उसमें इत्तेहाद की यही सूरत है, आप उनको अपनी तरफ मजबूर करेंगे, वो आप अपनी तरफ मजबूर करेंगे, तो कोई किसी को किसी को अपनी सोच को छोड़ेगा आपके कहने से, तो आपके कहने से नहीं छोड़ेगा। तो फिर आप सोचिए ठीक है, वो अगर आप समझते ही हैं तो बस आप अपनी एक्सप्लेन कर सकते हैं अपनी सोच उसके सामने। वो अगर मुतमईन हो जाता है तो ठीक है, नहीं मुतमईन हुआ तो ठीक है। तो इसलिए ये जो है ना, जो इस्लाम ने जिसमें गुंजाइश रखी है, या कम से कम अल्लाह ताला ने वैसा ही फितरत को बनाया है, तो फिर उसके मुताबिक हमें समझना चाहिए। और दीन बहुत वसी है, दीन बहुत वसी है। एक आदमी एक चीज़ पर जब सोचता है, एक पहलू पर सोचता है, तो उसी तरफ सोचने लगता है, सारे कुरान और हदीस की दलीलें वो उसी तरफ ले ले जाता है, उसी पर फोकस कर लेता है, वो समझता है पूरा दीन यही है। एक आदमी एक चीज़ पर सोचता है, वो उस पर फोकस करता है, सारे नसूस उधर ले जाता है, वो ऐसा नहीं है। वो बल्कि सब चीज़ें दीन में रहती हैं, सब दीन के अज्जा रहते हैं, सब दीन के शोबे रहते हैं, दीन सबके लिए हावी रहता है। तो सब दीन में, दीन के खेमे में सब लोग शामिल हैं, किसी को दीन से दूर भी नहीं करना चाहिए, किसी को दीन से अलग भी नहीं करना चाहिए कि वो तो दीन में नहीं है, वो अलग है, ऐसा नहीं समझना चाहिए। सब दीन में जहाँ तक हो सके, जब जो आदमी दीन को मान रहा है, दीन की ज़रूरी चीज़ों का इनकार नहीं कर रहा है, तो उसको दीन से खारिज समझना सही। अगर बिल्कुल दीन का इनकार करे या ज़रूरी चीज़ का इनकार करे, तो आप खारिज, फिर तो मजबूर है। तो इसलिए ये जो बताया गया है कुरान और हदीस में कि मुसलमान आपस में सब एक जिस्म की बने, तो इसमें पूरे आलम के मुसलमान मुराद हैं, सब एक जिस्म के मान, और सबको एक दूसरे की तकलीफ का एहसास होना चाहिए, सबको इस्लाम के लिए मुत्तहिद होना चाहिए, एक हो मुस्लिम हरम की पासवानी के लिए नील के साहिल से लेकर तबखा के काशफा। तो इसी की दावत चलाना चाहिए आजकल। आजकल लोग बस अपनी सोच की तशरी ज़्यादा करते हैं, अपने नज़रिए की तशरी ज़्यादा करते हैं, इसके बजाय जब इस तरह का कोई मसला हो तो वहाँ इत्तेहाद की बात करना चाहिए, इत्तेहाद की बात करना चाहिए, तंज भी नहीं करना चाहिए। आप इत्तेहाद की बात करें और तंज करें, तंज करके कि हम तो इत्तेहाद करते हैं वो नहीं करते, तो वो तंज हो जाएगा, तो फिर इत्तेहाद नहीं होगा आपके तंज करने से। दिल से
आप समझिए जो बात आप कह रहे हैं उसको दिल से, और ऐसे समझिए कि दूसरों के भी अकल है। जो अकल अल्लाह ताला ने आपको दी है, दूसरे भी अकल रखते हैं, वो भी समझ रखते हैं। तो इसलिए किसी पर तंज करना, ताना देना, तो ये इससे फिर क्या होता है, दूरियां ही दिलों में पैदा होती हैं। और ऐसा नहीं है कि किसी एक की बात कह रहे हैं, वो इन पर तंज करते हैं, उन पर तंज करते हैं, दोनों तरफ की बात है। किसी एक जमात की या किसी एक गिरोह की बात हम नहीं करते हैं कि ये उन पर करते हैं, वो दोनों एक दूसरे पर करते हैं। तो जिसकी वजह से क्या होता है, वो अलहदगी पैदा होती है तंज करने से, इस्तेहजा करने से। तो ये जो है इत्तेहाद के खिलाफ फरमाया, ला तहासदू, एक दूसरे से हसद ना करो, वला तबाग़ज़ू, एक दूसरे से बुग्ज़ ना रखो, वला तदाबरू, एक दूसरे से पीटना फिरो, कुनू इबादल्लाह इख्वाना, और सब मिलकर के भाई भाई हो जाओ। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता। आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी व अलिहि व सहाबीही।